खाटू में क्वांटिटी बढ़ी, लेकिन क्वालिटी जिस रेशियो में क्वांटिटी बढ़ी उस रेशियो में क्वालिटी नहीं बढ़ी। ये मेरा फर्ज है प्रेमियों, हालांकि मेरे से बड़े बड़े लोग बैठे हैं उम्र में, महाराज जी भी दरबार में विराजमान है। अभी ये बहुत ट्रेंड चल गया ये सेल्फियों का। निवेदन करता हूं प्रेमियों, खाटू रील बनाने के लिए मत जाया करो। ये वो सांचा दरबार है जिसने भगवान कृष्ण को दान दे दिया, हमको और आपको क्या नहीं दे सकता। वहां पर तोरण गेट के पास खड़े होकर सैकड़ों की संख्या में, हजारों की संख्या में लोग उड़धंग करते हैं। वो सोचते कि हम श्याम बाबा के प्रेमी बन गए। नहीं, उस दरबार की गरिमा को रहने दो। उसको किसी भी दरबार में, उसको कोई भी दरबार हो चाहे, उसको तीर्थ स्थल रहने दो उसको प्रेमियों। आइए प्रेमी क्या कहता है। हम भीड़ नहीं हैं बाबा, हम दीवाने हैं तुम्हारे। हम दीवाने हैं तुम्हारे, तुम खाटू से भी ज्यादा दिल में रहते हो हमारे। तुम सही बात है। ये मुकाम आ गया कि आज कोई पूछे कि खाटू वाला कहाँ है तो ये नहीं बोलना कि रिंगस से 18 किलोमीटर। कोई पूछे ना खाटू वाला कहाँ है तो बोला यहाँ पर है, यहाँ है, ये बताना उसको। और अगर वो बोल दे कि दिखा तो बोल देना कान लगा ले, कान लगा ले। तेरे भाव सच्चे होंगे तो तुझे सुनाई पड़ जाएगा, और कोई मिलावट होगी तो नहीं सुनाई पड़ेगा, है ना। पक्की बात। कौन कौन अपने दिल में खाटू वालों को रखता है? कौन कौन? पूरे पूरे हाथ उठाकर मिलकर बोलना। हम भीड़ नहीं है बाबा, हम दीवाने हैं तुम्हारे। हम दीवाने हैं तुम्हारे, तुम खाटू से भी ज्यादा दिल में रहते हो हमारे। तुम खाटू से भी ज्यादा दिल में रहते हो हमारे। हम भीड़ नहीं है बाबा। कौन कौन मानता है? श्याम श्री श्याम श्री श्याम श्री श्याम, खाटू वाले बाबा जय श्री श्याम। श्याम श्री श्याम श्री श्याम श्री श्याम, खाटू वाले बाबा जय श्री श्याम। हमने नहीं देखे बाबा अपने कैसे होते थे, कैसी होती थी खुशियां, सपने कैसे होते थे। खुशियां सपने कैसे होते थे। कौन कौन मानता है ये बात सही है? आज के जमाने में अपना वही है जिसकी पॉकेट में साधन है, उसको अपने बहुत मिल जाएंगे, लेकिन जिसकी पॉकेट खाली है उसका कोई अपना नहीं है। प्रेमी ने कहा बाबा जब तक आप नहीं मिले तब तक
और सपने कैसे होते हैं। कैसी होती थी खुशियां, सपने कैसे होते थे। कैसी होती थी खुशियां, सपने कैसे होते थे। लेकिन आपके मिलने के बाद खुशियां सपने और अपने, खुशियां सपने और अपने, दूजे हैं नाम तुम्हारे। खुशियां सपने और अपने, दूजे हैं नाम तुम्हारे। तुम खाटू से भी ज्यादा दिल में रहते हो हमारे। तुम खाटू से भी ज्यादा दिल में रहते हो हमारे। हम भीड़ नहीं हैं बाबा, हम भीड़ नहीं है बाबा, हम दीवाने हैं तुम्हारे। तुम खाटू से भी ज्यादा दिल में रहते हो हमारे। तुम खाटू से भी ज्यादा दिल में रहते हो हमारे। देखो प्रेमियों, आपका काम सुनना नहीं है। सुनने का काम किसका होता है? राजा का। और सुनाने का काम किसका होता है? प्रजा का। आप राजा हो या प्रजा, ये आप डिसाइड कर लो। अगर आप प्रजा हो और इसको राजा मानते हो तो भजन मेरे साथ गाओ। कसम खाटू वाले की 2 घंटा भजन गाओगे, जब घर जाओगे ना तो मेरा बाबा कुछ न कुछ दे कर जाएगा आपको। ये वादा है मेरा, विश्वास दिलाता हूँ आपको। दोनों हाथों को उठाकर एक बार जोरदार तालियां बजाकर 1 2 3 4। दिल पर तेरी कन्हैया, अरे दिल पर तेरी कन्हैया तस्वीर बना ली है, तस्वीर बना ली है। दिल पर तेरी कन्हैया तस्वीर बना ली है, तस्वीर बना ली। और ये तस्वीर कैसी है? अरे मालिक मकान तू है, अरे मालिक मकान तू है, मेरा जहान तू है। आपका जो मकान है ना, जो रजिस्ट्री है आपके नाम पर, वो भले ही आपके नाम पर रजिस्ट्री होगी, लेकिन इस मकान की रजिस्ट्री इसके नाम पर है। ये आपके बस में नहीं है प्रेमियों। अरे मालिक मकान तू है, मेरा जहान तू है, मेरा जहान तू है। कह कर मैं क्या पुकारूं, प्राणों का प्राण तू है। कहकर मैं क्या पुकारूं, प्राणों का प्राण तू। किसका किसका है? तू ही मेरा दशहरा, अरे तू ही मेरा दशहरा, और तू ही दिवाली है, तस्वीर बना ली है। तू ही मेरा दशहरा और तू ही दिवाली है, तस्वीर बना ली। किसी ने दिवाली खाटू वाले के नाम से बनाई है, किसी ने जय जय। बोलो लखदातार की। जैसे मछली बिन पानी तड़पे है श्याम मुरारी, वैसे ही कपिल को बाबा चाहत है एक तुम्हारी। वैसे ही कपिल को बाबा चाहत है एक तुम्हारी।
बोल खाटू। हम लोग हमेशा गलती करते हैं, खाटू जाते हैं बाबा को देखने, यही हम गलती कर जाते हैं। ए भाई साहब हेलो, वो कुछ नहीं देगा, वो कुछ नहीं देगा। इस दरबार में लौ लगा लोगे, मन लगा लोगे ना, तो जो चाहोगे दे देगा। हम लोग एक गलती क्या करते हैं पता है, कि बाबा को कैसे देख ले, बाबा कैसा लग रहा है। बाबा को देखने मत जाया करो, बाबा को दिखाने जाया करो। ये कोशिश किया करो कि शाम आपको देख ले। आपने 1000 बार देख लिया, क्या फर्क पड़ेगा। शाम ने एक बार देख लिया ना दीदी, जन्म सफल हो जाएगा। शाम कैसे देखेगा। कल प्रेमानंद जी महाराज का एक क्लिप मैंने देखा। कुमार सानू, देख लीजिएगा, कुमार सानू आए थे वहां पर, उन्होंने गाना गाया उनके सामने में, और उन्होंने कहा कि कुमार जी आपने जीवन भर में जो कमाया है, अगर सब खर्च करके भी बोलोगे कि मुझे एक सांस दे दे, एक सांस एक्स्ट्रा मिल जाए, नहीं खरीद सकते। सारी दौलत लुटा कर भी एक सांस नहीं खरीद सकते। लेकिन अगर आप नाम सुमिरन कर रहे हो, अगर आप नाम सुमिरन कर रहे हो ना, ऑफिस में बैठे हो, खाली बैठे हो, अंदर ही अंदर नाम श्याम श्याम श्याम, या आपका जो भी आराध्य है, राम राम राम, या देवी की आराध्य, देवी आपकी आराध्य है तो देवी का माँ माँ माँ, अगर आप नाम सुमिरन कर रहे हो ना, तो उन्होंने कहा कि निश्चित है वो देखेगा ही देखेगा। इसलिए प्रेमियों, ऑफिस घर में जब भी कभी फ्री रहो ना, जब भी कभी फ्री रहो ना, ये फेसबुक और ये सब मत देखा करो, ये नाम सुमिरन किया करो। आपको गारंटी दिलाता हूं, दुनिया में चाहे कितनी ही तंगी हो, फिर आपको ना तो मोदी जी का मुंह देखना पड़ेगा, ना पप्पू का मुंह देखना पड़ेगा। क्यों? हम किसी से क्यों मांगे, जब दुनिया लुटाने वाला हमारे साथ है, हमारे सामने है, हम क्यों मांगे किसी से। वादा करता हूं आपको, घर में हो ना तो घर में भजन चला लिया करो, ऑफिस में हो तो ऑफिस में बिल्कुल मध्यम मध्यम। मैंने हमेशा हर कीर्तन में बोला है, मैं गारंटी के साथ कहता हूं, 1 महीना करके देखो, अगर नुकसान हो जाए तो थप्पड़ मार देना मुझे। अपने ऑफिस के अंदर में बिल्कुल मध्यम मध्यम, बस आपको लगे कि कुछ चल रहा है बस, अब फिर उसका रिजल्ट देखो। गारंटी के साथ कहता हूं, ये गड़ा हुआ है ना तंबू, अगर 1 महीना तंबू गड़ा रहे और 1 महीने इसके अंदर में कीर्तन होने लग जाएंगे ना, तो इसके कपड़े के अंदर में समा जाएगा श्याम का नाम। हमने तो हिंदुस्तान में ऐसी ऐसी जगह देखी है जहां पर कदम रखते ही लगता कि वाह आज क्या बात है, आज कुछ करंट है यहां पर। क्यों? क्योंकि वो तपोभूमि होगी, वहां पर कीर्तन होता है। इसलिए कहा तड़पो, इसके नाम के लिए तड़पो, और कुछ ऐसा करो कि ये आपसे मिलने के लिए तड़पे कि मेरा बच्चा कब आ रहा है। जैसे मछली बिन पानी तड़पे है श्याम मुरारी, जैसे मछली बिन, वैसे ही कपिल को बाबा चाहत है एक तुम्हारी, वैसे ही कपिल को बाबा चाहत है एक तुम्हारी।
दिल ही खाटू है हमारा और तुम धड़कन हो प्यारे। दिल ही खाटू है हमारा और तुम धड़कन हो प्यारे। बाबा ये दिल है ना, ये खाटू धाम है, और ये जो धड़कन है ना वो आप हो। जब ये धड़कता है तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं चोमू में नहीं, मैं खाटू में बैठा हूं, है ना। कौन कौन मानता है? कौन कौन? पूरे पूरे हाथ उठाकर, शर्म नहीं करना, मिलकर बोलना। हम भीड़ नहीं है बाबा, हम दीवाने हैं तुम्हारे। हम भीड़ नहीं है बाबा, हम दीवाने हैं तुम्हारे। तुम खाटू से भी ज्यादा दिल में रहते हो हमारे। तुम खाटू से भी ज्यादा दिल में रहते हो हमारे। हम भीड़ नहीं है बाबा। बोल सच्चे हारे के लखदातार की। आइए एक प्रार्थना, एक